أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن من المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم صدق اللہ العظیم جزاک اللہ ماشاءاللہ بہت اچھے انداز سے تلاوت کی ہے آپ نے جی رخسانہ نعت آپ پڑھیں جی میم سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے وہ امام صف انبیاء ہیں ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے کوئی لفظوں سے کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے کوئی لفظوں سے کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے وہ جو ایک شہر نور الخدا ہے جلوہ گاہوں کا ایک سلسلہ ہے وہ جو ایک شہر نور الخدا ہے
जलवागाहों का एक सिलसिला है, जिसकी हर सुबह शम्स दुहा है, जिसकी हर शाम बदरुदुजा है, जिसकी हर सुबह शम्स दुहा है, जिसकी हर शाम बदरुदुजा है। नाम जन्नत का तुमने सुना है, मैंने उसका नजारा किया है। नाम जन्नत का तुमने सुना है, मैंने उसका नजारा किया है। मैं यहाँ से तुम्हें क्या बताऊं, उनकी नगरी की गलियों में क्या है, मैं यहाँ से तुम्हें क्या बताऊं, उनकी नगरी की गलियों में क्या है। वो इमाम सफ़े अंबिया हैं, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है। ओ इमाम सफ़े अंबिया हैं, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है। जज़ाकअल्लाह माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस नावल के बारे में बात करेंगे, उस नावल का नाम है गुलाम बाग। मिजा कॉल करना शुरू कर दिया सिग्नल जी। बाकायदा नावल को पढ़ने से पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगी कि गुलाम बाग एक इलाके का नाम था जिसमें अजल नस्लों के कुछ लोग रहते थे। गुलाम बाग एक तारीखी इमारत का नाम था। उस इमारत के बारे में तहकीकात करने के लिए हाफमैन आया था। गुलाम बाग एक कैफे का नाम था जिसमें इस अफसाने के चारों अहम किरदार बैठते थे। अब हम इस नावल और इसके लिखने वाले के बारे में कुछ जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मिर्जा, एक मिनट वेट कीजिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं मिर्जा अतहर बेग की। मिर्जा अतहर बेग जो हैं, उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज से अपनी इब्तदाई तालीम का आगाज किया और उसी कॉलेज में ये फलसफे के प्रोफेसर भी मुकर्रर हुए। मिर्जा अतहर बेग पैदा हुए शरकपुर में, जो इनका इब्तदाई गाँव है। जी स्क्रीन शेयर होना शुरू हुई है या नहीं, कोई एक बंदा मुझे बता दे। और मेरी आवाज भी क्लियर है, समझ आ रही जी है? जी मैम, क्लियर है और स्क्रीन भी शेयर हो रही है, बिल्कुल ठीक है जी। तो मिर्जा अतहर बेग की हम बात कर रहे थे। मिर्जा अतहर बेग शरकपुर में पैदा हुए और इन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम भी इसी इलाके से हासिल की। 7 मार्च 1950 को इनकी पैदाइश हुई और
ابتدائی تعلیم اور اس کے بعد ان کی رہائش جو ہے وہ لاہور میں رہی پاکستان کا پیشہ ان کا تھا کہ ناول کا مختصر کہانی لکھتے تھے فلسفی تھے اور مادی علمی آپ کو میں بتا چکی ہوں کہ ان کی جو مادی علمی تھی وہ گور لاہور میم صحیح آواز نہیں آ رہی اور کٹ رہی ہے مس ممنا موجود ہیں جی میم میں موجود ہوں جی میم میری آواز جن کے مائک آن ہیں جی میم ایک منٹ میں ان کے نا مائک آف کروں کسی کا مائک آن ہے جس کی وجہ سے نا بہت زیادہ ڈسٹربنس ہو رہی ہے میم اب آپ کیری آن کیجئے پھر میں بتاتی ہوں آپ کی آواز صحیح آ رہی ہے یا نہیں اپنا مائک آن کیجئے گا میم آپ موجود ہیں جی سکرین شو ہو رہی ہے یا میں دوبارہ شو کرواؤں میم سکرین دوبارہ شو کیجئے جی ٹھیک ہے آواز اب آپ کی آواز تو ٹھیک آ رہی ہے پہلے بھی کسی کا مائک آن تھا میم ڈسٹربنس بہت زیادہ ہے اب یہاں پہ تو مائک سب کے آف ہے جی جی ٹھیک ہوگی میں نے آف کر دیا اب آپ جی آپ کیری کیجیے آواز صحیح ہے مرزا اطہر بیگ کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے دوبارہ سے بتا دیتی ہوں کیونکہ شروع میں آپ لوگوں کو آواز کا پرابلم لگا ہے پیدائش اور ابتدائی تعلیم ان کی ہے ضلع شیخوپورہ کا ایک چھوٹا سا گاؤں تھا شرفپور وہاں ان کی پیدائش ہوئی 7 مارچ 1950 کو رہائش انہوں نے تقریباً زیادہ عرصہ یہ لاہور میں رہے ہیں اور گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور سے ان کی ابتدائی تعلیم ہوئی اور وہیں پہ یہ فلسفے کے پروفیسر رہے ہیں ناول نگار تھے مختصر کہانی لکھتے تھے فلسفی تھے اس کے علاوہ ان کی ایک نمایاں خوبی تھی کہ یہ منظر نویس تھے کام ان کے نمایاں ہیں ان کے ناول ہیں غلام باغ صفر سے ایک تک حسن کی صورتحال حسن کی صورتحال خالی جگہ پور کرو ان کی شریک حیات جو ہیں وہ ان کا نام ہے نبیلہ اطہر 1953 سے 2011 ان کا دور حیات ہے تھوڑی دیر پہلے بھی میں نے بتایا ہے کہ ایف ایس سی بھی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی سے کی 2010 تک کسی گورنمنٹ کالج میں یہ فلسفے کے معلم رہے بلکہ ریٹائرڈ ہونے کے بعد بھی ان کا تعلق اس ادارے سے قائم رہا ہمہ جہت ادیب ہیں یعنی ناول نگار ہیں افسانہ نگار ہیں ڈرامہ نگار ہیں منظر نویس ہیں ٹیلی ویژن پر لکھے گئے ان کے ڈرامے بہت زیادہ مشہور ہوئے جیسے دلدل نشیب پتال سب سے پہلا ناول جو ان کا جس نے بین الاقوامی شہرت سمیٹی غلام باغ ہے جو 2006 میں شائع ہوا دوسرا ناول صفر سے ایک تک 2009 میں پہلے ناول کے 3 سال بعد شائع ہوا تیسرا ناول حسن کی صورتحال خالی جگہ پر کرو 2014 میں آیا افسانوی مجموعہ بے افسانہ کے نام سے 2014 میں شائع ہوا یعنی ان کے 3 ناول ہیں لیکن سب سے زیادہ مشہور ہے غلام باغ غلام باغ کی شہرت کی وجہ کیا ہے کہ اس میں اس کی تخلیقیت اس میں جو تجربے انہوں نے کیے ہیں اور اس میں مکالمہ نگاری اور زبان کے لحاظ سے نہ صرف اداس نسلیں کے بعد یہ اردو کا بہترین ناول ہے اداس نسلیں اور آگ کا دریا بلکہ یہ اردو ادب اور اس صدی کا بہترین ناول ہے اس ناول کے کل صفحات ہیں 878 یعنی کافی ضخیم ناول ہے
ابواب پہ آپ غور کریں تو 30 ابواب ہیں. پاکستان میں اس کی اشاعت اب تک 5 دفعہ ہو چکی ہے اور بھارت میں بھی ایک ایڈیشن اس کا چھپ چکا ہے. اس سے آپ اس ناول کی شہرت اور اہمیت کا اندازہ لگا لیں. غلام باغ کی اہمیت. اچھا غلام باغ کی اہمیت یہ ہے کہ یہ کہانی ہے ارزل نسلوں کی. ارزل نسلیں ایسی نسلیں جن کی کوئی کہانی نہیں ہوتی, جن کی اساطیر نہیں ہوتی, جن کی کوئی داستان نہیں ہوتی. اب ایسی نسلیں جن کی کوئی داستان نہیں ہوتی وہ کون سی نسلیں ہوں گی؟ ناول کے انتساب سے ہی کاری سوچ میں پڑ جاتا ہے. ارزل نسلیں ہیں پکھی واس, ارزل نسل ہیں مانگا جاتی, ارزل نسلیں ہیں خانہ بدوش جن کی اساطیر نہیں ہوتی, یعنی ان کے پاس ایسی کوئی سٹوری نہیں ہوتی جو یہ اپنے آنے والی نسلوں کو سنا سکیں, اور نہ ہی قوموں کے پاس ان کی کہانیاں ہوتی ہیں. تو غلام باغ میں مرزا اطہر بیگ نے ان ارزل نسلوں کی جو کہانی ہے وہ ہمیں سنائی ہے. اب یہ ارزل نسلیں اپنی کہانی, جیسے کہ ابھی میں نے بتایا کہ خود نہیں سنا سکتی, وہ ایسی نسلیں بنا دی گئی ہیں کہ وہ اپنی کہانی دوسروں کو سنا بھی نہیں سکتی. تو اس وجہ سے اس جو ناول کی کہانی ہے وہ تھوڑی سپاٹ ہے, بے حیثیت ہے, ایک سائڈ سے دوسری طرف وہ چلی جاتی ہے, علامتی اور تجریدی ہے. لیکن جو قاری اس کو پڑھنا شروع کرتا ہے تو اس کے سلوب کی وجہ سے شروع میں اسے تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے, لیکن اس کے اندر ایک تسلسل ہے, ایک روانی ہے اور قاری اس کو پڑھتا جا رہا ہے. ارزل نسلوں میں صرف مانگر جاتی یا پکھی باز یا ارزل نسلیں شامل نہیں ہیں. ارزل نسلوں میں وہ ساری نسلیں شامل ہیں جنہیں کلونیل یا نوآبادیاتی نظام نے تو اپنے بنیادی حقوق سے محروم ہوئی, تو ہم تم بھی ارزل نسلوں میں شامل ہیں. تکنیک, اس ناول کی تکنیک کیا ہے کہ اس میں سب سے پہلا موضوع ہے تعلقات کی پیچیدگی. اب تعلقات کی پیچیدگی سے کیا مراد ہے یہ میں آگے چڑھ کے بتاتی ہوں. غلبے کے اثرات, یعنی نوآبادیاتی نظام نے کیسے اثرات ڈالے. نیلے رجسٹر کبیر کے پاس ایک کریکٹر ہے, اس ناول کا کردار ہے, جو بلکہ ہیرو ہے. اس کے نیلے رجسٹر تھے بہت سارے اور اس پہ لا لکھائی تھی, یعنی ایسی لکھائی جس کو کوئی سمجھ نہ سکے, جسے وہ اپنی زبان میں بک بک کہتا تھا. اور گنجینہ نشاط ایک دوائی تھی, ایک میڈیسن تھی وہ. اور خسی کلب, یعنی وہ کلب, وہ جگہ یہاں پہ امیر حاصل ہوتے تھے تو اسے کبیر خسی کلب کہتا تھا, وہ اس کو گینگ بھی کہتا تھا کہ امیروں کا کلب ہے. تو ان کی گتھیاں سلجھاتا یہ ناول اپنی حیثیت, موضوع, اسلوب, مکالموں اور تکنیک کے لحاظ سے اردو ناولوں میں اہم مقام پر کھڑا نظر آتا ہے. عبداللہ حسین اس کی تکنیک کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ اس کا جو منفرد انداز ہے وہ انگریزی ناولوں میں بھی ناپید ہے, اور اس کے ڈانڈے یورپی اور پوسٹ ماڈرن فرانسیسی ناولوں سے ملتے ہیں. اب فلسفہ اور انتساب, تھوڑا سا میں نے ہنٹ آپ کو تھوڑی دیر پہلے دیا تھا کہ اس کا انتساب ہے ایسی ارزل نسل جو اپنی کہانی نہیں سنا سکتی. ان کو عرف عام میں مانگر, پونگر جاتی, پکھی واس یا سونسی کہا جاتا ہے. اب ان ازل نسلوں میں میم پھر آپ کی آواز کٹ رہی ہے. وہ زندگی جینے آپ ثابت کرنے کے لیے, جی میں دوبارہ جوائن کر لیتی ہوں, ابھی لائیو ویسے آنے والی ہے.
अच्छा मांगर जाति या पक्षीवास या अर्जल नस्लें जिनकी मैंने अभी बात की है, ये हर वो नस्ल इसमें शामिल होगी जो किसी समाजी नौबादियाती या मुआशी इस्तेसाल का शिकार होगी। इंतसाब जो है उसने इन नस्लों के बारे में लिखा है, यानी इस नावल का इंतसाब ही अपने लिहाज से मुनफरिद है कि ये अर्जल नस्लों के बारे में है। उसके बाद अगर हम इसके इंतसाब के बाद आगे बात करें तो इसकी जो तकनीक है वो भी लम्हा बलम्हा बदलती है। अर्जल नस्लें जिन्हें अपना वजूद बरकरार रखने और हलाल रोजी कमाने से ही फुर्सत नहीं मिलती तो वो अपनी कहानी कैसे सुनाएंगी। कहानी है मांगर जाति के खावर हुसैन के बेटे यावर हुसैन की। अब मैं आपको थोड़ा सा तारुफ खावर हुसैन का बता देती हूँ। वो कबाड़िया था, यानी जैसे हमारे घरों के बाहर कबाड़िये आते हैं, वो कागज और दूसरी चीजें और कबाड़ का दूसरा माल लेता था। और उसका बेटा यावर हुसैन जो है, उसने अपने बाप से लिए गए, कहानी मैं वैसे आगे बताती हूँ, एक नुस्खे की मदद से वो कुछ हासिल कर दिया कि उसने तमाम अमीरों पर अपनी बर्तरी साबित कर दी। अब इसमें आजाद किरदार भी हैं जो किसी किस्म की पाबंदियों से आजाद होते हैं, कबीर मेहदी और जहरा जो खुद सर हैं, आजाद मनुष्य हैं। और इसी खसी कलब, खसी कलब एक अलामत है, ऐसे लोग थे जो यावर हुसैन से मेडिसिन लेते थे और बहुत अमीर थे, तो उसका मुकाबला करते हुए आखिरकार ये किरदार भी हार जाते हैं। तबकाती कशमकश इस नावल को अहम बनाती है। तो ये कहानी इनाम करके डाकिए खावर हुसैन के बेटे यावर हुसैन और रहीम काछड़ जैसे वडेरे की एक दूसरे पर तलबा पाने की कहानी नहीं, बल्कि ये अजल से चल रही है। जो बरतर नस्लें हमेशा कोशिश करती हैं कि वो कमतर नस्लों पर काबू पाएं। और नौबादियाती निज़ाम में भी जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी ने बरेसगीर में आके नौबादियाती निज़ाम कायम किया, तो ये बरेसगीर की कहानी भी है। ताकतवर नस्लों की हमेशा से कब्जा पाने की कहानी है। और मुआशरे के अदीब अपने हिसाब और जरूरियात के मुताबिक इस पर लिखते रहे। अब पहला मौजू या उन्वान जो तल्लुकात का फलसफा है इस नावल में, उस पर बात करते हैं। इंसानी तल्लुकात का फलसफा जो है, इसको समझने की कोशिश की गई है। जारा कहती है कि गुलाम बाग में मौजूद मुद्दतों पर मुश्तमिल मुकालमा ताल्लुकात को समझने का मुकालमा है, यानी 30 अबवाब पर मुहित इसके चार बड़े किरदार जो हैं, कबीर महदी, जहरा, डॉक्टर नासर और हाफ मैन। अगर हम उनके मुकालमों को समझ लेंगे तो हमें ताल्लुकात का फलसफा समझ जाएगा। बात करते हैं जारा और इन तीन मर्दों के ताल्लुक की। ये चारों जो हैं गुलाम बाग कैफे में रोजाना मिलते हैं और इनकी कोशिश होती है कि इस हसी क्लब के अफराद जो हैं इनसे मुकाबला कर सकें। और इनका तल्लुकात इतने पचीदा नवीयत के होते हैं कि जारा के लिए वो तीनों मर्द एक जैसे हैं। वो उन्हें बिल्कुल सामने कहती है कि तुम तीनों में मुझे एक ही नजर आता है वजूद, मुश्तरिक वजूद, तुम तीनों की पहचान मेरे लिए मर्द के तौर पर है। और वो कहती है चाहे मुझे कुछ भी समझो, मेरे नजदीक तुम तीनों एक है, एक हो। लेकिन उसकी ये बात भी गलत साबित होती है। आगे जाकर ये जाहिर होता है कि ऐसा सिर्फ सोचने की हद तक है, क्योंकि उसका कबीर से जो ताल्लुक है वो भी एक पहेली ही है कि वो बाकी दो हाफमैन और नासर को भूल जाती है और वो दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। और जब वो करीब आते हैं तब भी जारा इस ताल्लुक के बारे में सोचती है, हत्ता कि उनकी मखसूस मुस्कुराहट जो एक दूसरे के चेहरे पर आती है उसके बारे में भी जारा इस नावल में सोचती है। वो कहती है कि क्या मेरा कबीर से जो ताल्लुक है उसमें आजादी है?
अच्छा, नावल की कहानी आगे बढ़ती जाती है, ये तल्लुक चार में से दो की नफी कर देता है, यानी हाफमैन और नासर की गुलामी खत्म हो जाती है और तल्लुक रह जाता है कबीर और जारा के दरमियान। और ऐसा ही कोई तल्लुक जो होता है वो यावर हुसैन और खसी कलब के मेम्बरान के दरमियान होता है, यानी दोनों की जरूरियात का होता है। खसी कलब के मेम्बरान जो हैं यावर हुसैन से मेडिसिन लेते हैं, ऐसी मेडिसिन जो उन्हें जिनसी ताकत दे, और यावर हुसैन उनसे पैसे लेता है। तो ये ताल्लुकात चलते रहते हैं। आखिरकार यावर हुसैन जो एक पक्की बास है, एक अमीर कबीर अताई डॉक्टर बन जाता है। उसके पास ऐसी पावर आ जाती है कि वो किसी का भी इलाज कर सकता है, और ताकत में वो सबसे सरकर्दा होता है। लेकिन उसके ये जो ताल्लुकात हैं यही उसकी जान लेने की वजह भी बनते हैं। और यावर हुसैन के मरने के बाद भी इस निजाम में किसी दूसरे यावर हुसैन की जरूरत बाकी रहती है। अंदाजे बयान, असलूब और तकनीक की बात करें तो देखें, साल्ट रेंज की पहाड़ियां, वो गांव चिमिनाल, अनामगढ़, ये सारे जो शहर हैं, और उसको एक बड़े शहर में लाना इंतहाई मुश्किल काम था। दोनों कहानियां साथ साथ चलती हैं। तीसरी कहानी भी एक साथ चलती है, जो डॉक्टर नासर कबीर के यानी साथ वाले इलाके में चिट्टा साई की होती है। तो कारी जो इस नावल को पढ़ना शुरू करता है तो मुख्तलिफ मुबाइसों पर मुश्तमिल मकालमे, नीले रजिस्टर, मुनफरिद और मुश्किल लिखाई, लंबे लंबे खत, इन सब के अंदर जो है वो खो जाता है और किसी भी वक्त उसे बोरियत महसूस नहीं होती। हत्ता कि इस नावल में ऐसे अल्फाज भी बोले जाते हैं जिन्हें कबीर कहता है कि ये मेरी पक पक है या ला यानी गुफ्तगु है, तो कारी जो है उसको भी समझने की कोशिश करता है। वो अल्फाज या फिक्रे जो आम इंसान सिर्फ सोच सकता है, उसे किसी को बता नहीं सकता, लिख नहीं सकता, वो इस नावल में लिखे गए हैं। यानी कबीर महदी उन तसव्वुरात और अल्फाज को उस ला यानी या नीले रजिस्टर में लिख देता है जो हमारे लिए सोचना भी मुश्किल होता है। तो कबीर की बकबक या लफ्जों की जगाली इस नावल को मुश्किल नहीं बल्कि एक मुनफरिद और अच्छा असलूब देती है। अच्छा, कबीर के अल्फाज इतने मुश्किल हैं कि उनके समझने के लिए अलहदा से लुगत की जरूरत पड़ती है। जैसे वो एक लफ्ज इस्तेमाल करता है बोग बलास, जिसके वो खुद मैंने बताता है कि ऐशो इशरत, खुशी, मुसरत, रंग रलियां, और अपने लफ्जों की वजाहत वो आगे करता भी जाता है। नावल में मैंने जैसे बताया है कि 30 अबवाब हैं, तो मुकालमात भी बहुत ज्यादा हैं, नए नए वाकयात हैं। इसके दो तीन अबवाब जो हैं जैसे ड्राइंग रूम, जारा के ख्वाब और जी, काफी लंबे अबवाब हैं। लेकिन कारी जो है इन नावलों, इन अबवाब को पढ़ते हुए परेशान नहीं होता बल्कि इसके अंदर इसके तखयल की खूबी की वजह से खो जाता है। अब किरदारों की बात कर लेते हैं, बहुत छोटे बड़े बहुत ज्यादा किरदार हैं। आप इसके अबवाब से अंदाजा लगा लें कि इसमें कितने किरदार होंगे। लेकिन अहम किरदार हैं यावर हुसैन जो जारा का बाप है, डॉक्टर नासर, हाफमैन, जारा और कबीर। जारा और कबीर दो किरदार हैं, अहम किरदार हैं, जो मरकज से शुरू होते हैं और आखिर तक रहते हैं तकरीबन, और इनके किर्द सारी कहानी घूमती है। कबीर जो है, अब उसका तारुफ देख लें कि एक लिखारी है, मुख्तलिफ रिसालों में कलमी नाम से कहानियां और मजामीन लिखता है। इसका ख्याल है कि अपनी जिंदगी की बेहतरीन कहानी इसने अभी तक लिखी ही नहीं, और जब वो लिखेगा तो वो कहानी दुनिया पर छा जाएगी। अच्छा, कबीर मुफक्कर भी है, फलसफी भी है, नजरिया बाज भी है। कबीर की एक और बात बताऊंगा आपको, ये फर्जी नाम से पैसे लेकर लोगों के आर्टिकल, खाके
मकाले लिखता है, अखबारों में क्या कहते हैं कॉलम लिखता है। ये कहता है मुझे तुम पैसे दो तो मैं 10 नजरियात औरत की मुखालफत पर लिख दूंगा, और अगर मुझे फिर पैसे दो तो 10 ख्यालात उसी औरत की फेवर में लिख दूंगा। यानी ये एक गैर ईमानदाराना काम करता है, एक बेहतरीन राइटर और एडिटर है, हर मामले में मुनफरिद सोच रखता है, अपना नजरिया रखता है, इसी वजह से इसको नजरिया बाज भी कहते हैं। नासर कबीर का दोस्त है, पेशे के लिहाज से डॉक्टर है, और डॉक्टर भी नफ्सियाती डॉक्टर है, साइकोलॉजिकल वार्ड में इसकी ड्यूटी है, पागलों का इलाज करता है, पागलों की कहानियों को सुनता है, खुद भी थोड़ा नफ्सियाती है। अच्छा, कहानी के मुताबिक कबीर जो है वो जारा को पसंद करता है, लेकिन दर पर्दा नासर भी जारा को पसंद करता है। जी आप लोगों को मेरी आवाज क्लियर आ रही है, समझ आ रही है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, बता दें जरा, क्योंकि मैं ही बोले जा रही हूँ। किरदार हाफ मैन, हाफ मैन है, जर्मन किरदार, आर्कियोलॉजिस्ट है, यानी उसे यूनिवर्सिटी जो है ना ग्रांट देती है। और मैंने जैसे शुरू में बताया था कि गुलाम बाग तीन चार चीजों का नाम है, गुलाम बाग है खंडरात का नाम, वहां पे एक तारीखी इमारत है, तो अपने मुल्क की यूनिवर्सिटी से वो स्कॉलरशिप पे पाकिस्तान आया हुआ है, और उसकी तहकीक चल रही है गुलाम बाग का मुम्मा पे, यानी वो रिसर्च कर रहा है कि गुलाम बाग है क्या, क्या वाकई इसमें कोई खजाना है। अच्छा, गुलाम बाग में किरदारों के बात करते करते जारा का बता दूं, फिर मैं बताती हूँ। जारा एक ऐसे अताई डॉक्टर की बेटी है खावर हुसैन की, जो मुर्दाना ताकत बढ़ाने की दुआएं देता है। जारा को कबीर को जारा से मोहब्बत है, नासर को जारा से मोहब्बत है, लेकिन जारा को कबीर, नासर और हाफ मैन तीनों से मोहब्बत थी। वो इनको मुश्तरक करके सोचती थी, लेकिन जैसे जैसे नावल चलता है, इन तीनों से वो मिलती है, तो उसकी दोस्ती जो है, उसकी मोहब्बत जो है, पहले वो मुस्कुराहट से शुरू होती है, वो कबीर के लिए बढ़ती जाती है। ज़बानो बयान की उम्दगी और फसाहत पर मुश्तमिल है, एक तारीखी खंडर की कहानी है हाफ मैन, उसी खंडर के मौजू और उस पर क्या कहते हैं तहकीक करता है। चिट्टा साई एक ऐसा साई था जो नंग दड़ंग था और एक गार के अंदर रहता था, और लोग उसके पास अपने मसाइल का हल लेके आने के लिए जाते थे। अच्छा, अभी मैं बात कर रही थी, मैंने कहा मैं बाद में बताती हूँ आपको नासर की। नासर जो है वो जारा से मोहब्बत करता है और दर पर्दा करता है, उसको इजहार नहीं करता। और एक चीज और बताना चाह रही थी जो मैंने टाइपिंग में नहीं लिखी, कि इन अर्जल नस्लों में एक यानी कहानी है, एक असातीर चल रही थी कि इनमें जो भी मरता था वो अपने ख्वाब में एक संदूक देखता था, जो वो पैसे से भरा हुआ और सोने और जेवरात से भरा हुआ था, और उसी को देखते देखते वो मर जाता था। तो ये कहानी इस असातीर की भी है कि अच्छे मुस्तकबिल की तलाश। चार किरदार मैंने आपको बताए हैं जानदार, पांचवा किरदार जो बेजान है लेकिन अहम किरदार है, वो है नीला रजिस्टर। ये वो रजिस्टर है जो कबीर लिखाई की मशकों के लिए इस्तेमाल करता था। लिखाई की मशकों से मुराद उसके वो थीसिस हैं जो वो लिखता था, और इस रजिस्टर को वो नीला रजिस्टर कहता था, इसको वो बक बक कहता था। इस रजिस्टर के मंदरजात का मुतालिया करते हुए अगर कारीन इसको समझने की कोशिश करें तो उन्हें पता चलता है कि ये बक बक नहीं है। एक और किरदार इस नावल में जो शामिल है वो गंजीनाए नशात का नुस्खा, या ऐसा नुस्खा जिसमें मर्दाना जिंदगी के पशीदा राजों का बयान है। अब उर्दू अदब में हमेशा औरत, उसके मसाइल, उसके जिंसी मामलात पर तहरीर लिखी गई है। अतहर बेग पहले राइटर हैं जिन्होंने
मर्दों के बारे में, उनके पोशीदा मामलात के बारे में लिखा है और उन्होंने ये रवायत जो है उसको तोड़ दिया। मैंने मुसनिफ के तारफ में बताया था कि वो मंजर नवीस हैं, तो मुसनिफ का अंदाज इस नावल में इस अंदाज से वो लिखते हैं कि वो तस्वीर कशी करते हैं, यानी मामलात का बिल्कुल तस्वीर खींच कर हमारे सामने रख देते हैं और इस तस्वीर कशी में अपनी राय नहीं डालते। हम किरदारों के तारुफ को उनके बारे में पढ़कर ये समझ जाते हैं आखिर में कि आया वो किरदार अच्छा है या बुरा है। नावल का तारुफ और इसकी तकनीक पे बहुत बात हो गई, अब जरा इस नावल का खुलासा देख लेते हैं। यावर हुसैन मांगर जाति से ताल्लुक रखने वाले डाकिये खादम हुसैन का बेटा है। अब खादम हुसैन का पेशा डाकिया है, लेकिन वो कबाड़िये वाला काम भी करता है और उसके पास जो चीजें आती हैं उनको संभाल कर रखा है। खादम हुसैन सौकड़ नहर के किनारे पर तपड़ियों या झुगियों में कीड़े मकोड़ों की तरह रहता था। फिर इज्जत हासिल करने के लिए वो उठकर इनाम गढ़ आया, लेकिन उसे इज्जत ना मिल सकी, बल्कि वो और ज्यादा नीच और जलील निस्बत से जाने लगा। अब कहानी को जरा गौर से देखें कि खादम हुसैन शहर आया, डाकिया बना, लेकिन उसे इज्जत हासिल नहीं हुई। खादम हुसैन को कहीं से एक नुस्खा मिलता है जिसका नाम होता है गंजीना नशात। वो जब मरने लगता है तो अपने बेटे को बताता है कि मेरे पास एक ऐसा नुस्खा है जो मुस्तनिद है और वो एक दवाई के बारे में है, उसको उस गंजीना निशात नुस्खे के बारे में बताता है। खादम हुसैन की वफात के बाद उसका बेटा यावर हुसैन, जिसकी फितरत अपने बाप जैसी नहीं थी, वो उस नुस्खे को इस्तेमाल करने का सोचता है। चूंकि वो टपरी वासों में रहता है, पक्की वासों में रहता है, तो उसे पता होता है कि मेरा नुस्खा यहाँ नहीं चलना, तो वो उस नुस्खे को लेके इनामगढ़ आ जाता है। इनामगढ़ एक बहुत बड़ा शहर है, वहां पे बड़े बड़े नवाब, वडेरे, ब्यूरोक्रेट्स, मौलवी, सहाफी रहते हैं। अब जब वो उस नुस्खे की